कुछ बोले बहुत हार्ड होने वाला है। लेट्स स्टार्ट इट चैलेंज। तो गाइस ये चैलेंज है, इसमें इन लोगों को 2 घंटे रहना है बिना कुछ बोले। इस चैलेंज का नाम है नो टॉकिंग चैलेंज। आज हम करने वाले अभी के लिए बाय बाय। तो इस चैलेंज में आप लोगों को क्या करना है कि बात नहीं करना है। आप बात नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन आप लोग खा सकते हो, छींक सकते हो, एक दूसरे से भी बात नहीं कर सकते हो और मुझसे भी बात नहीं कर सकते हो, ठीक है। मुझे जो बोलना है, आपको जो पढ़ाना है वो मैं आपको पढ़ाऊंगी, आप लोग मुझसे बात नहीं कर सकते। और जो विनर होगा उसको क्या गिफ्ट मिलेगा ये तो हम वीडियो के एंड में ही बताएंगे, ठीक है। तो अभी के लिए स्टार्ट करते हैं हमारा चैलेंज, नो टॉकिंग चैलेंज। अब वीडियो चालू है, देखूंगा क्या कर रहे हो। वीडियो स्टार्ट है ना, अब स्टार्ट है वीडियो। मुझे देखूंगा क्या आ गया। ओ भाई आज आप लोगों को पूरी 2 घंटा पढ़ाई बिना आवाज़ के, बिना बात किए करना है। आपको जो लर्निंग करनी है वो भी अपने मन में करना है। आज आपको ऑरल नहीं देना है क्योंकि आप ऑरल नहीं दे सकते आज, सिर्फ आपको राइटिंग एंड लर्निंग ही कर सकते हो। और मुझसे अगर कुछ पूछना है तो आप मुझसे आवाज़ देके या मुझे टीचर बोल के नहीं पूछ सकते हो, नहीं तो आप चैलेंज हार जाओगे। तो आपको और कुछ इशारा करना है। या डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, राइट। तो आपको कुछ इशारे करने हैं और फिर ही मुझसे पूछना है जो भी आपको पूछना चाहते हो। भाई मैं तेरे को थोड़ा सा इधर से नोट कर दूँ। इधर से पहले का नोट कर इधर से आने वालों। क्या हुआ? एक को डिस्ट्रैक्ट करके ना मैं एक को हराना चाहता हूँ। आप डिस्ट्रैक्ट कर रहे हो? हाँ, और एक को हराना चाहता हूँ मैं। इसके लिए इतनी मेहनत कर सर भेड़ लिया। तो चैलेंज स्टार्ट होके 10 मिनट हो चुके हैं। और अब तक कोई नहीं। तो अभी तक तो सभी बच्चे काफ़ी अच्छे से चैलेंज कर रहे हैं। आपको पीछे देखना है, पीछे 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 देखना है आपको। पीछे कैसा पीछे पीछे कैसा देखूं? ये ऐसा देखना है पीछे। 1 पेज है ना आपके पास में, तो अभी फ़िलहाल वहाँ से स्टार्ट कर दो क्वेश्चन आंसर्स। आमरीन को बता के तो नहीं आए ना? तो इन दोनों की कुछ इशारों में बातें चल रही हैं। ईशान देखो, समद की और अबू सैमा के कुछ इशारों में बातें चल रही हैं। चलो बात हो रही है। इल्लो वो एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ रहे हैं या तो फिर एक दूसरे से लेसन का नाम पूछ रहे हैं, राइट। समझ, लेसन का नाम पूछ रहे हो ना? क्या जवाब क्या इशारा करना कुछ समझ में नहीं आ रहा। बात कर रहे हो, बात कर रहे हैं। समझ बात कर रहे हैं, बोलने वाला था, थूकने वाला था। नहीं वो आवाज़ कर रहे हैं, आवाज़ कर रहे हैं अंदर से। अंदर से आवाज है। समझ, डिसक्वालीफाइड आप हो जाओगे ऐसे आवाज़ करोगे तो। नहीं किया? ओके, नहीं अभी तक मुझे सुनाई नहीं दिया है। मेरे को भी सुनना ही नहीं दिया। ईजान क्या लगता है ये लोग चैलेंज जीत पाएंगे? वो पहले डिस्क्वालीफाई हो गए तो हेल्प किया था। ऐसा मेरे को
क्या लगता है हार जाएंगे जीत जाएंगे? मुझे लगता है लोग मेरे से हार हार जाएंगे। मैं लोगों को बहुत डिस्ट्रैक्ट कर रहा हूँ और लोगों को मुझे बुलवाने की कोशिश कर रहा हूँ और पता नहीं मेरे भी कुछ बोल नहीं रहा। और डिस्ट्रैक्ट कर रहा हूँ। बोलो। अच्छा, आज कौन सा चैलेंज है आपको पता है? आज बात नहीं करना है ये ट्यूशन में, बिल्कुल भी नहीं करनी है। ये आप बाहर जाओगे, ठीक है? समझ आया? ओके, वेरी गुड। रहो, कुछ समझा नहीं। बात क्यों नहीं करनी है आज? हाँ या ना उतना तो बोलो। हाँ? सो अपान यहाँ पे हार चुका है तो अपान ने बोल दिया है यहाँ पे कि करना है। तो सबसे पहले डिस्क्वालीफाइड कौन होता है? अफान। तो गाइस अभी 2 बंदे डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं और समझ आप वापस कर रहे हैं? ऐसा कर सकते हैं? मम्मी हाँ देखो ना। हाँ, एक मिनट। हाँ कर सकते हैं, रख दो। ये आप मुझसे स्पेलिंग पूछना चाहते हो या वर्ड्स कैसे रीड करते वो पूछना चाहते हो? शब्द कैसे पढ़ते हैं? ओके गई। कोट पढ़ते उसे, कोट। ने यहाँ पे मुझे जवाब दे दिया है कि आज स्कूल में टीचर ने उसको A to Z पढ़ाया, तो अक्सा भी यहाँ पे डिस्क्वालीफाइड, आते ही डिस्क्वालीफाइड हो चुकी है, यानी कि वो चैलेंज हार चुकी है। अलीमा, आज आपको कितने बजे छुट्टी चाहिए? कौन बात कर रहे हैं? ये आपको सहमत दोनों को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। सो वो तो करेगा ही ना, आपको चुप रहना है ना। वो तो करेगा ही। आज के दिन फ्री है, आज मैं उसको कुछ नहीं बोलूंगी। आपको हैंडल करना है आज का दिन। आज का दिन आपको हैंडल करना है। उसका इशारा देखो ना, बहुत खतरे कर रहा है। तो अभी हमारे चैलेंज में कौन कौन बचा हुआ है जिसने अभी तक बात नहीं की है? रेज योर हैंड। बहुत सारे हैं, बहुत। 1 2 3 4 5 6 7। तो 7 बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक बात नहीं की है। साथ में 8 इसको भी मिला के। अच्छा हाँ, अफीफा को मिला के 8। तो 8 बच्चों ने अभी तक ट्यूशन में बात नहीं की है। तो 1 घंटा बीत चुका है और इन्होंने अभी तक चैलेंज को बहुत अच्छे से निभाया है। देखते हैं अगले 1 घंटे में कितने बच्चे डिस्क्वालीफाइड होते हैं। 1 घंटे में या 2 घंटे में? 1 ही घंटा बचा हुआ है ना लेकिन अभी चैलेंज का। तो चैलेंज में ट्विस्ट लाने के लिए हम चैलेंज के साथ साथ एक छोटा सा गेम खेलने वाले, बहुत ज्यादा। जिसमें आपको 1 नंबर अगर मैंने कहा तो आपको आपके मुंह पे हाथ रखना है, लाइक दिस। फिर आपको अगर 2 बोला तो आपको कान पे हाथ रखना है, लाइक दिस, ओके। एंड 3 बोला तो आपको आँख पे हाथ रखना है, लाइक दिस, हाँ, ओके। हाँ। सो ये चैलेंज के साथ साथ एक छोटा सा गेम है, बट इसमें ट्विस्ट ऐसा है कि इस गेम में जो हारेगा वो हमारा जो चैलेंज है वो भी हार जाएगा, ओके। तो ये चैलेंज इसके लिए रखा गया है क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे हैं जो अभी तक चैलेंज को एक्सेप्ट करके और अभी तक चैलेंज को निभा रहे हैं। तो इसमें फिर हम विनर्स को नहीं निकाल सकते ना, इसीलिए। तो स्टार्ट करें गेम। नंबर पे फोकस करना है और थोड़ा सा फास्ट फोकस करना है, ठीक है? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। 1 2 3। रुको तो 2 मिनट टीचर, अगर कोई आपके बहुत देर के बाद अगर तो डिस्क्वालीफाइड। ओके, 1 2 3। आई एम डिस्क्वालीफाइड। 1 2 3 1 2। डिस्क्वालीफाई, आई एम रिंग मी। अबे मैं भी डिस्क्वालीफाई हो गया
1 2 3 अजान डिस्को 3 अब्दुल्ला भी 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3 3 2 समझ जीत गया चलो तू भी गया समझ जीत गया टीचर Samad is the winner. आज जो हम लोग इस चैलेंज में जीते मतलब श्रद्धा और मैं हम लोग दोनों विनर है और ये दे दो समद भाई को अच्छे से गिफ्ट दे दो। तो ये है आज के विनर हमारे क्लास के। तो पेन दिखा दीजिए। तो विनर को दिया जाएगा एक पेन और हमारे दूसरे विनर हैं ईजान, क्योंकि उन्होंने ये चैलेंज कंप्लीट करवाया है बच्चों से। बहुत सारा डिस्ट्रैक्शन करने की कोशिश की है, फिर भी समद डिस्ट्रैक्ट नहीं हुए। तो सभी बच्चों ने क्लैपिंग करना है। तो ईजान को भी हम देते हैं डायरी एक। तो ये ईजान ये आपका गिफ्ट है। खुश, हैप्पी? चलो तो अभी तो आए हो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। ऐसे ही मिलते हैं कुछ चैलेंजेस, खतरनाक चैलेंजेस वीडियो में मिलता है।